सो हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? आपके सब बहुत ही अच्छे होंगे। सो गाइस, आज की वीडियो में बात करने यार आपको आईफोन के अंदर कॉल्स के दौरान यहाँ पे आपकी जो साउंड का जहाँ पे आपको बहुत ही लॉस नहीं देती, तो मैं आपको बताऊंगा कैसे सही कर सकते हो। स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा, वीडियो में तक बने रहेगा। आपको वीडियो को जो लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल भूलना। तो वीडियो बहुत छोटी लगी क्योंकि इसमें आपको एक ही सेटिंग बताऊंगा, जिससे गाइस आपका यहाँ पे प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। तो यहाँ पे वीडियो को शुरू करते हैं। सो गाइस, यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, आपको ऐसे अपने आईफोन की सेटिंग्स ओपन करनी है। ठीक है, यहाँ पे ध्यान ध्यान से फॉलो करना ये सेटिंग को। अब यहाँ से हम सेटिंग्स ओपन कर लेंगे। सेटिंग्स ओपन करते हैं आपको यहाँ पे नीचे स्क्रॉल डाउन करना होगा। जैसे आप नीचे होगा सो गाइस आपको एक ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे दिखा देता हूँ आपको। फेस एंड पासवर्ड आपको यहाँ पे जाना होगा। अब गाइस आपसे आपका पासवर्ड यहाँ पे मांगेगा, तो अपना पासवर्ड यहाँ पे डाल देना। पासवर्ड डालने के गाइस आपके सामने ये पेज आएगा। अब आपको यहाँ पे नीचे आना होगा। नीचे आता आपको ऑप्शन मिलता है गाइस यहाँ पे अटेंशन अवेयर फीचर। गाइस अगर आपका ऑप्शन ऑन है तो इसे यहाँ पे बंद कर देना। ठीक है, बंद करने के बाद यहाँ पे देखना आपकी जो प्रॉब्लम है ठीक हो जाएगा। आपको यहाँ पे साउंड यहाँ पे कम अब देखने को नहीं। बाई चांस अगर आपको फिर भी इशू है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हो, ताकि मैं और कोई नई वीडियो में कोई नया सोल्यूशन ला सकूँ आपके लिए। ठीक है, लेकिन गाइस अगर आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाए तब भी आप कमेंट कर सकते हो। ठीक है, स्वास्थ्य में इतने बता दें आपको वीडियो पे जो लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करना भूलना। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। लव यू ऑल।